नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके इस अपने चैनल स्टडी विद नवल पर हार्दिक स्वागत एवं हार्दिक अभिनंदन है। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम यहाँ पर जनरल अवेयरनेस की सीरीज़ को चला रहे हैं। इन जनरल अवेयरनेस की सीरीज़ में हम प्रीवियस ईयर के जीएस क्वेश्चंस को इंक्लूड करते हैं जो डिफरेंट एग्जामिनेशंस में पूछे गए हैं। तो आप इन सीरीज़ की प्रैक्टिस करिए, इन क्वेश्चंस को करने की कोशिश करिए। जो क्वेश्चन आपसे नहीं हो रहे हैं उनको आप प्रॉपर ढंग से नोट डाउन करके उनका रिवाइज़ करिए, ताकि नेक्स्ट अपकमिंग एग्ज़ाम्स में ये क्वेश्चन आपकी हेल्प कर सके। क्योंकि ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। कोई भी क्वेश्चन अपने मन से यहाँ पर नहीं लिया गया है, सब प्रीवियस ईयर के हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना समय को ख़राब किए आज की सीरीज़ को शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, हु लेड द बारदोली सत्याग्रह मूवमेंट। बारदोली सत्याग्रह मूवमेंट को किसने लेड किया? तो इसके ऑप्शन हैं, ऑप्शन ए महात्मा गांधी, ऑप्शन बी रविंद्रनाथ टैगोर, ऑप्शन सी सरदार वल्लभ भाई पटेल या फिर ऑप्शन डी चित्तरंजन दास। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है आपका ऑप्शन सी, सरदार वल्लभ भाई पटेल इसके सही आंसर हैं। इसको थोड़ा डिटेल में पढ़ लेते हैं कि सरदार वल्लभ भाई पटेल ने ये जो बारदोली सत्याग्रह मूवमेंट था इसको लेड किया 1928 में। इस मूवमेंट को किस नाम से जाना गया? तो ये मूवमेंट को सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के नाम से जाना गया। अब मुख्य कॉज क्या था ये मूवमेंट होने का? क्योंकि फार्मर्स को 30% टैक्स देने के लिए फोर्स किया गया उस समय भी जब ये फेमाइन और फ्लड से ग्रसित थे। मतलब ये तो सफ़र कर रहे थे बाढ़ एवं सूखे से, उस समय भी इनको 30% टैक्स देने के लिए फोर्स किया गया। तो इसके विरोध में ये सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट निकाला गया, जिसका नेतृत्व सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया 1928 में। ठीक है गाइस, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेशनल एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर सिचुएटेड है? ऑप्शन ए बैंगलोर, या फिर ऑप्शन बी हैदराबाद, या फिर ऑप्शन सी नागपुर, या फिर ऑप्शन डी न्यू दिल्ली। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, नागपुर में ये सिचुएटेड है। थोड़ा इसको भी पढ़ लेते हैं। इसका जो फुल फॉर्म पता ही आप, अगर NEERI का फुल फॉर्म पूछेगा तो वो है आपका नेशनल एनवायरमेंटल रिसर्च इंजीनियरिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट। अब ये इस्टेब्लिश कब हुआ? तो ये आपका इस्टेब्लिश हुआ 1958 में, ये नागपुर में इस्टेब्लिश हुआ। अब इसके 5 जोनल लेबोरेटरीज़ हैं। कहाँ पर हैं? चेन्नई, दिल्ली, हैदराबाद, कोलकाता और मुंबई। अब ये किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है? तो ये आता है अंडर मिनिस्ट्री ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाय विच वन ऑफ द फॉलोइंग एक्ट्स वाज द फेडरल कोर्ट इन इंडिया क्रिएटेड? किस एक्ट के द्वारा फेडरल कोर्ट इंडिया में स्टैब्लिश हुआ या क्रिएट किया गया? ऑप्शन ए इंडियन काउंसिल एक्ट 1861, या फिर ऑप्शन बी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909, या फिर ऑप्शन सी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919, या फिर ऑप्शन डी नन ऑफ द अबव। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन डी, नन ऑफ द अबव। तो हमारे भारत में जो फेडरल कोर्ट जो इंडिया में इस्टेब्लिश हुआ वो इस्टेब्लिश हुआ बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के द्वारा इस्टेब्लिश किया गया। ये कब इस्टेब्लिश हुआ? तो ये 1 अक्टूबर 1937 को इस्टेब्लिश हुआ। और जो इसके प्रथम चीफ जस्टिस, फर्स्ट चीफ जस्टिस थे, उनका नाम था सर मॉरिस गोयर। ये फेडरल कोर्ट के पहले चीफ जस्टिस थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच ऑफ द फॉलोइंग इज़ द ऑयल सीड क्रॉप? निम्नलिखित में से कौन सा ऑयल सीड क्रॉप है? गाइज, मैंने ये क्वेश्चन अपने जनरल अवेयरनेस की सीरीज़ में ही पहले दिए हैं, तो देखते हैं आपको कितना इसका आंसर याद है। ऑप्शन ए मसूर, या फिर ऑप्शन बी लोबिया, या फिर ऑप्शन सी सनफ्लावर, या फिर ऑप्शन डी बरसीम। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, बरसीम इज़ द राइट आंसर। थोड़ा इसको भी देख लेते हैं। जो मेन ऑयल सीड क्रॉप्स है जो हमारे इंडिया में प्रोड्यूस होता है वो कौन कौन से हैं? तो वो है आपका सोयाबीन, कैस्टर सीड्स, कॉटन सीड्स, ग्राउंडनट, मस्टर्ड, सनफ्लावर, लैंसीड और कोकोनट। ये हमारे इंडिया में प्रोड्यूस होने वाले ऑयल सीड क्रॉप्स हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच अमॉन्ग द फॉलोइंग इज़ द फंडामेंटल क्वांटिटी? निम्नलिखित दिए गए ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन है जो फंडामेंटल क्वांटिटी को रिप्रेजेंट कर रहा है? ऑप्शन ए वॉल्यूम, या फिर ऑप्शन बी टाइम, या फिर ऑप्शन सी वेलोसिटी, या फिर ऑप्शन डी फोर्स।
तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी, वो है टाइम। टाइम हमारा क्या है? फंडामेंटल क्वांटिटी है। तो हमारे 7 फंडामेंटल क्वांटिटीज़ है, 7 फंडामेंटल क्वांटिटीज़ है। कौन कौन से हैं? वो हैं आपके लेंथ, मास, टाइम, टेम्परेचर, इलेक्ट्रिक करंट, अमाउंट ऑफ मैटर, ल्यूमिनस इंटेंसिटी। फिर से रिपीट करता हूँ, लेंथ, मास, टाइम, टेम्परेचर, इलेक्ट्रिक करंट, अमाउंट ऑफ मैटर, ल्यूमिनस इंटेंसिटीज़। ये हमारे 7 फंडामेंटल क्वांटिटीज़ हैं। और हमारे 2 सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज़ भी हैं। वो कौन से हैं? प्लेन एंगल और सॉलिड एंगल। ये हमारे सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज़ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच ऑफ द फॉलोइंग फ्यूल्स कॉजेज मिनिमम इन्वायरमेंटल पोल्यूशन। निम्नलिखित दिए गए में से वो कौन सा फ्यूल है जिससे मिनिमम एनवायरमेंटल पोल्यूशन होता है? ऑप्शन ए डीजल, ऑप्शन बी कैरोसिन, ऑप्शन सी हाइड्रोजन, या फिर ऑप्शन डी कोल। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है आपका ऑप्शन सी, वो है हाइड्रोजन। ठीक है। अब क्या होता है, क्योंकि जो डीजल, कैरोसिन और कोल है उन सभी में कार्बन या उसके कंपाउंड्स होते हैं। तो जब हम इनका कंबस्शन करते हैं तो ये क्या करता है, ये आपका CO2 को प्रोड्यूस करता है। ठीक है, जब कंबस्शन करते हैं तो ये CO2 को प्रोड्यूस करता है और उसके साथ कोई अदर पॉल्यूटेंट्स को भी प्रोड्यूस करता है। लेकिन जब हम हाइड्रोजन को बर्न करते हैं तो ये सिर्फ H2O को रिलीज़ करता है और H2O आपका पॉल्यूटेंट नहीं है। इसीलिए इस प्रश्न का सही आंसर होता है हाइड्रोजन। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच ऑफ द फॉलोइंग इज रिस्पॉन्सिबल फॉर गिविंग कलर टू ह्यूमन स्किन। ह्यूमन स्किन का जो कलर होता है वो किसके द्वारा रिस्पॉन्सिबल होता है, किसके द्वारा होता है? तो ऑप्शन ए ल्यूसीफेरिन, या फिर ऑप्शन बी हेमोग्लोबिन, या फिर ऑप्शन सी फ्लेवोनाइड्स, या फिर ऑप्शन डी मेलानिन। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है वो है आपका ऑप्शन डी, मेलानिन। इसके कारण ह्यूमन का स्किन का कलर होता है। तो मेलानिन क्या है? मेलानिन आपका एक ब्लैक पिगमेंट है। ठीक है, और ये आपका ऑकर होता है हेयर में, स्किन में, आयरिश में। आँख का जो आयरिश होता है वहाँ पर, पीपल हो चाहे एनिमल हो, सब में ये होता है, हेयर, स्किन और आई के आयरिश में। और साथ ही साथ ये रिस्पॉन्सिबल होता है फॉर द टैनिंग ऑफ स्किन एक्सपोज टू सनलाइट। जो हमारा स्किन जब सनलाइट पे एक्सपोज होता है तो उसके टैनिंग के लिए भी ये रिस्पॉन्सिबल होता है। इस मेलानिन के कारण ही स्किन का कलर या तो फेयर होता है या ब्लैक होता है। जिनमें मेलानिन कम होता है उनका स्किन का कलर फेयर होता है, और जिनमें ज़्यादा होता है उनका स्किन का कलर क्या होता है? ब्लैक होता है। और मेलानिन हमारे स्किन को ये UV रेज से प्रोटेक्ट करता है। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेम द इंडियन टेनिस प्लेयर हु रिसेंटली वन द मैन सिंगल टाइटल ऑफ ATP चैलेंजर टूर्नामेंट। उस इंडियन टेनिस प्लेयर का नाम बताइए जिसने अभी हाल ही में ATP चैलेंजर टूर्नामेंट का खिताब जीता है। ऑप्शन ए रोहन बोपन्ना, या फिर ऑप्शन बी सोमदेव देववर्मन, या फिर ऑप्शन सी लिएंडर पेस, या फिर ऑप्शन डी सुमित नागपाल। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है आपका ऑप्शन डी, सुमित नागपाल। इन्होंने ATP चैलेंजर टूर्नामेंट का खिताब को जीता है। अब ये ATP चैलेंजर टूर्नामेंट कहाँ पर हुआ था? तो ये आपका हुआ था ब्यूनो आयर्स में, जो कि अर्जेंटीना में पड़ता है। तो एक हमको स्ट्रैटेजी के यहाँ से मिल गया कि भाई अर्जेंटीना कैपिटल क्या है। तो अर्जेंटीना का कैपिटल है ब्यूनो आयर्स। ये अर्जेंटीना का क्या है? कैपिटल है। और अर्जेंटीना का करेंसी क्या है? तो अर्जेंटीना का करेंसी है अर्जेंटिनो पेसो, या फिर कैंतावोस। ये इसका करेंसी है। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द वर्ल्ड सिंधी कांग्रेस होस्टेड अ 31st इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस ऑन सिंध इन। जो वर्ल्ड सिंधी कांग्रेस है उसने 31st इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस सिंध पे कहाँ पर इसने होस्ट किया? तो ऑप्शन ए न्यू दिल्ली, या फिर ऑप्शन बी न्यूयॉर्क, या फिर ऑप्शन सी पेरिस, या फिर ऑप्शन डी लंदन। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन डी, लंदन में इन्होंने इसको होस्ट किया।
अब इस कॉन्फ्रेंस में क्या हुआ, तो इस कॉन्फ्रेंस में हाईलाइट किया गया, क्या चीज़ को हाईलाइट किया गया, इशू सच एज इन्फोर्स्ड डिसअपियरेंस ऑफ एक्टिविस्ट। जो एक्टिविस्ट है वो डिसअपियर हो जा रहे हैं, अपियर मतलब दिखाई पड़ना और डिसअपियर मतलब गायब होना। तो जो एक्टिविस्ट है वो क्या हो रहे हैं, डिसअपियर हो रहे हैं। जो ह्यूमन राइट्स हो रहा है उनका वायलेशन हो रहा है और फोर्स्ड कन्वर्जन हो रहा है रिलीजियस माइनॉरिटीज़ का। कहाँ पर ये सब चीज़ हो रही है, पाकिस्तान में। तो इसके ऊपर एक कॉन्फ्रेंस हुआ था और इस कॉन्फ्रेंस के चेयरमैन कौन थी, तो इस कॉन्फ्रेंस की चेयरमैन थी रुबीना शेख। जो वर्ल्ड सिंध कांग्रेस की जो चेयरमैन थी वो थी रुबीना शेख। क्लियर है। तो गाइज़ ये क्वेश्चन मैंने आपके लिए दिया है, इसको आप सॉल्व करिए और इसका करेक्ट आंसर को कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। मैं क्वेश्चन को एक बार पढ़ दे रहा हूँ। ऑन विच डे यूनेस्को ऑब्जर्व इंटरनेशनल डे फॉर यूनिवर्सल एक्सेस टू इंफॉर्मेशन एवरी ईयर। मैं इसको हिंदी में भी बोल देता हूँ। यूनेस्को किस दिन प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय सूचना के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाता है। ऑप्शन ए 26 सितंबर, या फिर ऑप्शन बी 25 सितंबर, या फिर ऑप्शन सी 27 सितंबर, या फिर ऑप्शन डी 28 सितंबर। तो इसका करेक्ट आंसर को आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। ठीक है। तो दोस्तों इसी के साथ हमारी आज की जनरल अवेयरनेस की सीरीज़ यहाँ पर ख़त्म होती है। ये सीरीज़ दोस्तों वाकई में बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इनमें जस्ट प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को इंक्लूड किया गया है और आप सब जानते हैं कि जीएस में प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन कितना इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो आप इन क्वेश्चन की प्रैक्टिस करिए, इनको एक जगह पर नोट डाउन कर लीजिए जो आपसे नहीं हो रहे हैं और उनको प्रॉपर वे से रिवाइज करते रहिए। ऐसे ही हम सीरीज़ आने वाले टाइम पे और लेके आएंगे ताकि आपके अपकमिंग जितने भी एग्ज़ाम हैं जिनमें जीएस पूछे जाते हैं उनमें ये आपके लिए हेल्पफुल साबित हो। तो इसी के साथ दोस्तों मैं अपनी बात को यहाँ पर विराम देता हूँ। नमस्कार।